बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला यूट्यूब के नाजरीन आज की हमारी जो हिकायत है वो बिस्मिल्लाह की बरकत के बयान में है चुनाचा हिकायत बयान की जाती है कि एक औरत का खामिद मुनाफिक था और उस औरत की आदत ये थी कि वो हर चीज़ के साथ अमलन और फैला बिसमिल्ला पढ़ती थी और उसका खामद उसे कहता कि मैं ज़रूर तुझे इस पर शर्मिंदा करूँगा एक दिन उसने अपनी बीवी को एक सिक्कों का थैला दिया और कहा इसको हिफाजत के साथ रखना उस औरत ने उस थैले को एक महफूज जगह रख दिया खामद ने औरत को गाफिल पाकर उस थैले को उठाकर कुएं में फेंक दिया जो उसके घर में वाक़ था फिर उसके बाद उससे थैला मांगा जब वो औरत उस जगह आई और कहा बिस्मिल्लाह, तो अल्लाह पाक ने जिब्राइल को हुक्म दिया कि वो फौरन जाकर उस थैले को उसकी जगह पर रख दे जब उस औरत ने थैले को हासिल करने के लिए अपना हाथ उस जगह रखा जहाँ पर उसने थैला रखा था तो थैले को वहाँ मौजूद पाया तो उसका खामद बड़ा हैरान हुआ और अल्लाह ताला से तौबा की और पक्का सच्चा मुसलमान बन गया प्यारे यूट्यूब के नाजरीन हमने इस हिकायत से ये सबक सीखा कि बिस्मिल्लाह की बहुत बरकत है और बिस्मिल्लाह पढ़ने वाले का हर काम गैब की तरफ से भी हो जाता है अगर उसकी नीयत खालिस हो तो हमें भी चाहिए अपने हर नए काम को शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ें और अल्लाह का नाम लें और अल्लाह को याद करें